नमस्कार, मैं हूं खुशबू और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। आपने भी अक्सर दादी नानी को ये कहते सुना होगा कि हिचकी आ रही है। इसका मतलब कोई आपको याद कर रहा है। कोई कहता है कि जल्दी खाना खाने के चक्कर में जब आप खाने को ठीक से चबा कर नहीं खाते तो हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं। वहीं कोई कहता है कि हिचकी आ रही है तो पानी पी लो, हिचकी रुक जाएगी। लेकिन आखिरकार ये हिचकी आती क्यों है? इस सवाल का जवाब वैज्ञानिकों के पास भी नहीं है। ज्यादातर हिचकी बेहद सौम्य होती है जो महज कुछ मिनट या घंटे के लिए ही रहती है, लेकिन कई बार हिचकी किसी गंभीर बीमारी का भी संकेत देती है, खासकर तब जब हिचकी बंद होने का नाम ही ना ले और ये कई दिनों, महीनों या सालों तक आती रहे। हिचकी आना कुछ लोगों के लिए शर्मिंदगी से भरा हो सकता है। इतना ही नहीं, हिचकी की वजह से खाना खाने में दिक्कत होती है, नींद में रुकावट भी आ जाती है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में चार्ल्स ऑसबर्न का नाम सबसे लंबी हिचकी लेने के लिए दर्ज है। उन्होंने 68 साल तक लगातार हिचकी ली थी। हालांकि वैज्ञानिकों की मानिए तो हिचकी हमारे शरीर में मौजूद डायाफ्राम के सिकुड़ने से आती है। डायाफ्राम एक मांसपेशी है जो चेस्ट कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी से अलग करती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।